दोस्तों, रिक्शा पर खाद जा रहा होता है। तभी चोर ने जंजीर फेंक कर रिक्शा पर एक खाद को फंसा लेता है और रस्सी को तेजी से पकड़ लेता है और खाद एक नीचे गिर जाता है। तभी शातिर चोर ने खाद को लेकर अपने मालिक के पास लेकर चला जाता है और अपने मालिक को खाद दे देता है और उसके बदले में पैसा ले लेता है। तभी वहां से जाने लगता है। तभी रास्ते में देखा आता है कि रिक्शा वाला मेरे मालिक के घर जा रहा होता है। लेकिन अब इस आदमी के साथ जो हुआ उसे देखकर होश आपका उड़ जाएगा। देखने से पहले लक्ष्मी जी का नाम लेकर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय लक्ष्मी माता लिख देना। उसके बाद मलिक ने ही अपने चोर से चोरी करवाया था पैसों के लिए।